एक बार की बात है, एक छोटी सी मेहनती बिल्ली थी जिसका नाम मीशू था। मीशू इंसानों की तरह साफ कपड़े पहनती थी, छोटी शर्ट, पैंट और एक प्यारी सी टाई। हर सुबह वह अपना छोटा बैग लेकर पूरे गांव में लोगों की मदद करने निकल पड़ती। कभी वह बूढ़ी बादी की भारी किराने की थैली उठवा देती, कभी किसी बच्चे की पेड़ पर फंसी पतंग नीचे उतार देती, तो कभी रास्ते में गिरे सामान को समेट देती। गांव के लोग मीशू से बहुत प्यार करते थे, क्योंकि वह बिना किसी उम्मीद के हर किसी का काम कर देती थी। एक दिन सब लोग इकट्ठा हुए और मीशू को दिन की हीरो की उपाधि दे दी। मीशू मुस्कुराई और बोली, दूसरों की मदद करना ही मेरा असली इनाम है। और तभी एक बच्चा बोला, अगर आपको मीशू की कहानी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।